हेलो फ्रेंड्स। आज ये पहली वीडियो है मेरी यूट्यूब की। इस वीडियो का कॉन्टेक्स्ट ये है कि मेरे बरामदा में और ए बालकनी में एक कबूतर ने घोंसला बनाया है। तो एक हफ्ते से बना रही है, तो आज मुझे लगता है कंप्लीट हो गया, क्या पता ये और इसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करेगी। लेकिन आप देखिए कि जो ये तिलियाँ हैं, मैं इसको टच नहीं करूँगा क्योंकि यू नेवर नो कि आपने टच किया तो क्या पता अंडे दे या ना दे। क्योंकि मेरे साथ एक ऐसा एक्सपीरियंस हो रखा है कि मैंने एक बारी एक कबूतर के अंडे को टच किया, तो उसके बाद उसने उस अंडे को अपने चोंच से या पैर से क्रश कर दिया, क्योंकि उसने उस अंडे को अबैंडन कर दिया। सो दिस इज़ हर घोंसला। तो नहीं, मैं एक चीज़ कहना चाह रहा था, हाँ, कि जो आप ये स्ट्रॉज देख रहे हैं या तिलियाँ कह सकते हैं, वो बहुत सिलेक्टिवली इससे सिलेक्ट करी हैं। कोई भी जो तिल्ली है उनके साइड में रफ एजेस नहीं है, सारे स्मूथली क्या कहेंगे इसको, स्मूथली पॉलिश्ड, और यू कैन से रफ एजेस नहीं है। सो वी विल कंटिन्यू this vlog next day. So let's see how it goes. Thank you very much, friends.